मक्के का चाट बना लो, सूप बना लो, जो बनाने बना दो, पर जो ठेले पे भुना हुआ मक्का मिलता है ना, उसका टेस्ट सबसे अलग है। तो ठेले वाला भुट्टा बनाने के लिए मैंने आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और 1 बड़ा चम्मच तेल ले लिया है और इन दोनों को मिक्स करने के बाद मैंने इसे मक्के पे लगा लिया है और मक्के पे इसे अच्छी तरह से लगाने के बाद अब मक्के को भून लेंगे। मक्का भूनने के लिए ज्यादातर ठेले वाले कोयले का इस्तेमाल करते हैं, पर अब घर में कोयला यूज करना पॉसिबल नहीं है, तो मैंने यहाँ पर गैस का यूज कर रहा हूँ। बीच बीच में धीरे धीरे घुमाते रहेंगे और थोड़ा टाइम देंगे इसे पकने के लिए। और पकने के बाद मैं ले ले रहा हूँ नमक, चाट मसाला